يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. هر قسم کی بڑائی، کبریائی اور حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے للاق و زیبا ہے، جس اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا انگنت نعمتوں سے نوازا. بعدہ صلاۃ و سلام ہو تمام ہی انبیاء کرام پر، سیدنا آدم علیہ الصلاۃ و سلام سے لے کر میرے اور آپ کے آخری نبی آقائے نامدار تاجدار مدنی ساقی کوثر شافع محشر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کا رحمت للعالمین بنا کر معبود فرمایا، اللہم صلی وسلم و بارک علیہ. قابل احترام بزرگو، عزیز ساتھیو، نوجوان دوستو، پیارے بچوں اور معزز خواتین اسلام، اللہ کی توفیق اور اس کی مدد سے مسنون خطبے کے بعد سورہ محمد کی ایک آیت کریمہ کا اس کا ابتدائی ٹکڑا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیغام دیا ہے، قیامت اور قیامت کی نشانیوں کو بتایا ہے. اللہ تعالی نے یوں فرمایا کہ اے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ لوگ اس بات کے منتظر ہیں کہ قیامت ان کے درمیان اچانک آ جائے؟ فقد جاء اشراطها، حالانکہ قیامت کی نشانیاں آ چکی ہیں اور ایک ایک کر کے آ رہی ہیں. پہلی بات تو یاد رکھیں، قیامت کا آنا یقینی ہے، برحق ہے. ہمارے جو ایمانیات کے جو ارکان ہیں اس کا ایک رکن آخرت پر ایمان لانا بھی ہے. البتہ اس کا علم کسی کو معلوم نہیں ہے کب یہ تو طے ہے کہ جمعہ کے دن آئے گی، یہ طے ہے بالکل. حدیث میں یہ بات پوری صراحت کے ساتھ موجود ہے. وہ کون سا جمعہ ہوگا، کس سن کا ہوگا، کس صدی کا ہوگا، اس کا علم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا علم اپنے پاس رکھا ہے، اپنی قدرت کا، اللہ کی قدرت کا ایک مظہر ہے یہ کہ اللہ نے اس کا علم اپنے پاس رکھا. کسی نبی مرسل اور کسی مقرب فرشتے کو بھی اللہ نے اس کا علم نہیں دیا ہے. ہاں یہ بات ہے، قیامت کی نشانیاں، قیامت آنے سے پہلے قیامت کی نشانیاں آئیں گی. اور علماء نے لکھا ہے 130 نشانیاں کتنی چھوٹی بڑی ملا کر کے ہیں، جن میں 100 نشانیاں چھوٹی چھوٹی جتنی بھی علامات ہیں وہ تقریباً مکمل ہو چکی ہیں. میں اگر جمعہ کے خطبے میں شروع کروں، کئی مہینے لگ جائیں گے ان نشانیوں کو بیان کرنے کے لیے جو نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں. اور ان کا سننا بھی بہت ضروری ہے، ہمارا ایمان بڑھتا ہے، ہمارا یقین بڑھتا ہے. سبحان اللہ، آخرت پر ہمارا ایمان یہ مضبوط ہوتا ہے.
प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें जो पेशेन गोइयां फरमाई हैं हर्फ बहर पूरी तरीके से मुकम्मल हो रही हैं। ये प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे होने की सच्चे नबी होने की एक अलामत ये भी है। सुभान अल्लाह। उलमाए किराम ने लिखा है क़यामत की निशानियों को दो हिस्सों में बाज़ुल्मा ने तीन हिस्सों में बाँटा है, लेकिन दो हिस्से ज़्यादा मोतबर हैं। एक छोटी निशानियां हैं और दूसरी बड़ी निशानियां हैं। बड़ी निशानियां के लिए इंशाल्लाह कई और जुमा के खुतबात दरकार हैं, वो इंशाल्लाह किसी और मौके पर गुफ्तगू करेंगे बिइज़्निल्लाह। अल्लाह की तौफीक से अल्लाह से मिलकर के दुआ फरमाएं, अल्लाह ताला हम सबको समझ नसीब फरमाए। हाँ, क़यामत की जो छोटी छोटी निशानियाँ हैं जो समाज और माशरे में हम अपनी आँखों से देख रहे हैं लेकिन गफलत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हम गफलत में पड़े हुए हैं, गफलत से जगाने के लिए बेदार करने के लिए ईमान की हरारत और ईमानी जो ताकत और कुव्वत को बढ़ाने के लिए कुछ निशानियाँ इंशाअल्लाह आज के खुतबे जुमा में हम आपकी खिदमत में रखने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से मिल कर के दुआ फरमाएँ, अल्लाह ताला कहने और सुनने से ज़्यादा अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी को अल्लाह शर्फ कबूलियत से नवाजे। याद रखें क़यामत की निशानियों में सबसे पहली जो निशानी और अलामत है वो प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबी और रसूल बन करके आना है। ये पहली निशानी है और पूरी हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुइस्तु अना वस्साअतु का हातैन। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं और क़यामत ऐसे हैं जैसे दो उंगलियाँ हैं, कुर्बान जाए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जैसे इन दो उंगलियों के दरमियान में कोई दूरी नहीं है, कोई तीसरी उंगली नहीं है, ऐसे मैं हूं और मेरे बाद क़यामत है। अब आप सोच रहे होंगे 1400 साल का अरसा हो चुका है, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गए हुए, अब तक क़यामत नहीं आई है कि नहीं है? वो बातें भी इंशाल्लाह आएंगी जुमे खुतबे जुमा के दौरान में इंशाल्लाह। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया क़यामत की निशानियों में एक निशानी यह है कि इन प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबी और रसूल बनकर के आना, पैगंबर बनकर के आना, ये क़यामत की निशानियों में पहली निशानी है जो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो चुकी है। यही वजह है अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये कुफ्फार क़यामत को दूर की आंखों से देखते इन लहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा। ये कुफ्फार जो है ना इन्हें क़यामत बहुत दूर नजर आ रही है, अल्लाह ने कहा ये बहुत करीब है, ये बहुत करीब है। सुभान अल्लाह। तो पहली निशानी याद रखें प्यारे नबी अकरम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबी और रसूल बनकर के आना, ये क़यामत की पहली निशानी। आप नबी और रसूल बनकर के आए और दुनिया से चले गए लेकिन आपकी नबूवत क़यामत तक रहेगी। सुभान अल्लाह। आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, ये क़यामत तक अल्लाह के नबी और रसूल रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। पहली निशानी। और दूसरी याद रखें उम्मत का एक बड़ा तबका आज इसको मान नहीं रहा है, प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह बता करके गए हैं वो आपकी वफात है, आपकी मौत है, आपकी रहलत है, आपका दुनिया से सफर करना है, आपका दुनिया से जाना है। ये प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह ने फरमाया ये भी क़यामत की निशानी है। कहें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत औफ इब्ने मालिक सहाबी रसूल हैं, बुखारी के अंदर ये रिवायत मौजूद है, वो कहते हैं गज़वे तबूक का मौका था, मैं अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए गया, आप एक खीमे में थे, टेंट एक टेंट मार दिया गया था उसी में आप अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे। कहते मैं आप अलैहिस्सलाम से मिलने के लिए गया, मैंने कहा या रसूल अल्लाह क्या मैं अंदर आ जाऊँ? आपने कहा पूरी तरीके से अंदर आ जाओ, पूरी तरीके से अंदर आ जाओ। कहते मैं उस खेमे में गया, आप अलैहिस्सलाम ने कहा औफ का आपने फरमाया अम शिक्षित
कहा अमसिक सितन तकून कबल सा, कहा कि औफ इब्ने मालिक पहले इन छह बातों पर गुफ्तगू करेंगे। कहा कि कयामत आने से पहले ये छह बातें याद कर लो, कयामत से पहले ये वाकई होंगी। सुभान अल्लाह, इन छह में पांच बातें मुकम्मल हो चुकी है, एक बात है जो इंशाल्लाह वो भी मुकम्मल हो जाएगी इंशाल्लाह। मैं छह बातों पर मुख्तसर तबसरा कर गया, दो तीन बातें और बताएंगे इंशाल्लाह जो हदीस जिब्राइल में मौजूद है, और मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा इंशाल्लाह ताला। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि औफ इब्ने मालिक कयामत से पहले छह चीजों का इंतजार करो, ये आएंगी। उदुद बाद में कहा, और बाज विवाद में कहा अमसिक, कहा इन छह चीजों को याद कर लो। उनमें आपने फरमाया व मौती, क्या कहा मौती, ये नबी अलैहिस्सलाम के अल्फाज हैं। कहा मेरी मौत, मेरा इंतकाल करना, मेरा दुनिया से जाना, सफर आखिरत पर रवाना होना, ये भी कयामत की एक निशानी है। सुभान अल्लाह, पूरी हो चुकी है। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से आप जो रखते सफर, और सफर आखिरत पर आप रवाना हो गए हैं। जानते हैं आज उम्मत मुहम्मदिया का एक बहुत बड़ा तबका प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह की पैदाइश का जश्न मनाता है। वो हमें, वो अल्लाह को जवाब देंगे क्या सच है क्या गलत है, लेकिन सच्चाई प्यारे नबी सलाम ने बता दी है, उलमा ने बता दिया है। जश्न पर बहुत सारी किताबें उलमा ने उसकी तरदीद में लिखी है, वो एक अलग मौजू है, लेकिन बताइए पैदाइश पर जश्न मनाया जा रहा है और मोहम्मद रसूलुल्लाह की वफात का इनकार किया जा रहा है। पैदाइश कौन सी तारीख को है, इसमें उलमा का इख्तलाफ है, लेकिन प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह की वफात यह तय है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी मौत एक कयामत की निशानियों में एक निशानी है। पूरी हो चुकी है कि नहीं हो चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह। और जानते हैं जिस वक्त प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, अहल इस्लाम के लिए, अहल मदीना के लिए, अहल अरब के लिए एक अजीम सानहा है। मदीना वालों पर यह गम के पहाड़ टूट पड़े थे जिस वक्त ये खबर मिली। सहाबा ये हवास बाख्ता हो गए, बेहोशी के आलम में आ गए, समझ में नहीं आ रहा था जब उन्हें ये खबर मिली कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए हैं। ये दूसरी निशानी है जो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी है। और आप अलैहिस्सलाम की वफात से सबसे बड़ा उम्मत का जो नुकसान हुआ है, आसमान से आने वाली जो वही का दरवाजा था वो बंद हो गया, वो बंद हो गया। सिद्दीक अकबर और उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला हो, ये दोनों उम्मे आयमन के पास गए। एक बुढ़िया खातून थी, प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास जाया करते थे। ये दोनों सहाबी गए, आप अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा पर गुफ्तगु होने लगी, आपके इंतकाल पर गुफ्तगु होने लगी। उम्मे आयमन रोने लगी रजी अल्लाह तआला, ये दोनों बुजुर्ग सहाबी भी रोने लगे, सिद्दीक अकबर भी रोने लगे, उमर इब्ने खत्ताब भी रोने लगे। उम्मे अयमन ने कहा प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से एक बड़ा सदमा यह हुआ, आसमान से आने वाली बरकतें, आसमान से आने वाला अल्लाह का पैगाम, आसमान से आने वाला अल्लाह का कलाम जो उतर रहा था अब वो मुकम्मल हो गया, अब बरकतों का दरवाजा बंद हो गया है मेरे भाइयों। और उसी हदीस में एक और रिवायत अलग ले लेंगे तब मैं इंशाल्लाह बात अपनी मुकम्मल करूंगा। एक तीसरी रिवायत है, उसमें यह बताया गया है चांद का फट जाना और चांद का दो टुकड़े हो जाना ये भी कयामत की निशानी है। अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी है। अल्लाह तबारक व तआला के कलामे पाक में एक सूरा है जिसका नाम है सूरतुल कमर। क्या नाम है? सूरतुल कमर नाम है, जिसके माना होता चांद। कभी पढ़ना इंशाल्लाह, कभी पढ़ना, अल्लाह से भीख मांगो, अल्लाह पढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ने फरमाया, उसमें अल्लाह ने क्या कहा, इक्तरबतिस साअ वंशक्कल कमर, अल्लाह ने कहा कयामत करीब है और चांद ये फट चुका है, चांद के दो टुकड़े हो चुके हैं। कैसे जानते हैं? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं और दीगर सहाबे कराम से रिवायत मरवी है कि अहले मक्का या कुफारे मक्का कहले ये प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उन्होंने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम। अब अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं, तो एक काम कीजिए, ये चांद जो बड़ी खूबसूरती के साथ आसमान पर नजर आ रहा है, इसके दो टुकड़े कर दीजिए, दो टुकड़े कर दीजिए, हम ईमान ले आएंगे, आपकी नबूवत को तस्लीम करेंगे। प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ फरमाई, रात की उस खूबसूरत चांद जो 14वीं चांद की तरह चमकने वाली थी, रात में बड़ी खूबसूरत नजर आती है, आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ फरमाई, चांद के दो टुकड़े हो गए। सहाबी फरमाते हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा चांद का एक हिस्सा एक पहाड़ पर और दूसरा हिस्सा दूसरे पहाड़ पर था। अहले मक्का ने अपनी आंखों से देखा, कुफारे मक्का ने अपनी आंखों से देखा, उन्होंने कहा मोहम्मद ने तो जादू कर दिया है सल्लल्लाहु, इतना बड़ा मौजजा है, इतनी बड़ी निशानी इन्होंने देखा, अपनी आंखों से देखा, और देखने के बाद कहा जैसे सारे जादूगर होते हैं ना, ऐसे मोहम्मद ने भी जादू कर दिया है। दर हकीकत चांद के दो टुकड़े हो चुके थे। आज की साइंस दुनिया इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। आप भी मानेंगे या नहीं मानेंगे? मानेंगे ना इंशाल्लाह। क्यों मानेंगे? उसके एक सीधा साधा जवाब देता हूं। क्यों? पहली बात तो कुरान ने इसकी खबर कर दी है, और दूसरी बात प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर कर दी है, और तीसरी बात जो अकल में ना आए क्या उसे इनकार कर दिया जाएगा? हिंदुस्तान के मुनाजर इस्लाम शेखुल इस्लाम, जरा नाम अदब से लेना, शेखुल इस्लाम मुनाजर इस्लाम अल्लामा अबुल वफा सनाउल्ला अमरसरी, बोलिए ना रहमतुल्ला खतीब जब कहे तो रहमतुल्लाही अलैह, इनके सामने कोई एक ईसाई पादरी था, मुनाजरे के लिए आया, उसने कहा सनाउल्ला अमृतसरी एक बात ये बताओ, कुरान में इसका जिक्र है चांद के दो टुकड़े हो गए हैं, कोई अकल से जवाब दोगे? है कोई आपके पास इसका सबूत? चांद में कोई दरार हमें नजर नहीं आ रही है, चांद तो बिल्कुल साफ शफाफ है, कोई उसमें किराक नजर नहीं आ रहा है। अल्लामा अबुल वफा सनाउल्ला अमरसरी रहमतुल्ला ने क्या किया, एक गिलास मंगवाया, उसमें पानी भर दिया और एक रुपये का सिक्का डाला। कितने का? आए है हमारे बड़े उलमा कुर्बान जाए, उलमा बड़े बड़े उलमा होते हैं, कहा उन्होंने एक रुपये का सिक्का डाला, उस पानी के गिलास में डाल लिया और निकाल लिया, कहा मुझे ये बताओ ये सिक्का पानी के गिलास में गया तो उसकी कोई निशानी बताओ, कोई अलामत बताओ, पानी फट चुका है, अरे सिक्का गया ना, गया या नहीं गया भाई? सिक्का अंदर गया तो सिक्का जाने की और बाहर निकलने की कोई निशानी है? वो ईसाई पादरी हक्का बक्का रह गया, कहा इसे हर वो चीज जो नजर ना आए तो कहीं इनकार कर दिया जाएगा? बहुत सारी चीजें हैं जो हमें नजर नहीं आती है, तो आज की साइंस दुनिया अगर इसका इनकार करे तो करे, आने वाले दिनों में इंशाल्लाह साइंस को भी मानना पड़ेगा कि एक दौर ऐसा आया था जब चांद के दो टुकड़े हुए थे, सुभान अल्लाह, इंशाअल्लाह तबा। अबे साइंस का बचपना है, क्या है? अबे साइंस का बचपना है, ये बचपन में रेंग रहे हैं, कुरान ये फिजाओं में है, कुरान का मुकाबला भी कोई नहीं कर सकता इंशाअल्लाह, वो इल्म अभी नहीं आया है दुनिया वालों के पास जो कुरान का मुकाबला कर सके, अल्हम्दुलिल्लाह। ये तीसरी निशानी, और तारीखी रिवायत में ये भी मिलता है, मालाबार केरला वगैरह का जो इलाका मालाबार आता है, वहां के राजा ने उस रात सुभान अल्लाह अपनी आंखों से देखा है, हिंदुस्तान की लिखी जाने वाली जो हिस्ट्री की जो किताब है उसमें ये बात सुभान अल्लाह मौजूद है कि मालाबार के राजा ने अपनी आंखों से देखा था चांद के दो टुकड़े हुए थे, सुभान अल्लाह। अल्लाह से दुआ फरमाए, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बातों पर अल्लाह हमें ईमान लाने की और अमल करने की अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। इसलिए कयामत की निशानियों का जानना जरूरी है, ईमान हमारा बढ़ता कि नहीं बढ़ता भाई? ईमान हमारा मजबूत होता है जब हमें यह पता चलता है कि आज से 1444 साल पहले मेरे आपके नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जो पेशेन गोई की थी वो पूरी हो रही है, मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ईमान मजबूत होता है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। एक और निशानी लेकर के चलिए, उसी हदीस में है, जिस हदीस में नबी सलाम ने फरमाया था छह चीजों को शुमार करना कयामत से पहले, ये छह चीजें आएंगी, उनमें बैतुल मुकद्दिस या बैतुल
मकदिस कहले उसका फतह होना भी है। जानते हैं प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सोसम जब नबी और रसूल बनकर के आए ना फलस्तीन का जो इलाका था ना मस्जिद अक्सा ये ईसाइयों के कब्जे में था और वो एक ऐसा मरकज है ना अरे हमारे दिल की धड़कन है भाई हमारे दिल की धड़कन है वो मस्जिद अक्सा मुसलमानों का क़िबले अव्वल रहा है और दुनिया में वो वाहिद मकाम है यहूदियों के यहाँ भी मुअज्जज ईसाइयों के यहाँ भी मोहतरम और मुसलमानों के यहाँ भी मोहतरम सुभान अल्लाह वो ईसाइयों के कब्जे में था। प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह ने फरमाया क़यामत से पहले उसे मुसलमान वहां से उसको आजाद कराएंगे और मुसलमानों के ज़ेरे नगी मुसलमानों के कब्जे में आएगा। 18 साल भी नहीं कितने 18 साल भी नहीं गुजरा प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह को इंतकाल फरमा करके वो अल्हम्दुलिल्लाह उमर इब्ने खत्ताब का दौरे खिलाफत आया बैतुल मक़दिस फतह कर लिया गया कितने सन 18 हिजरी के आसपास में फतह हो गया। उसके बाद जब मुसलमानों की हुकूमत चली गई और मुसलमान इस्लामी हुकूमत का खात्मा हो गया तो दोबारा फिर ईसाइयों के कब्जे में आ गया। सन 1100 हिजरी के आसपास में वो दौर भी आया जब दुनिया ने दोबारा देखा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने दोबारा उसे ईसाइयों के चंगुल से आजाद करा करके उसे मुसलमानों के हवाले कर दिया। आज फिर मुसलमानों का क़िबले अव्वल मस्जिद अक्सा या ईसाइयों के कब्जे में है। इंशाअल्लाह इस मिंबरे रसूल से हमें इतना यकीन है वो दिन दूर नहीं है जब दोबारा मुसलमान फतह करेंगे इंशाअल्लाह। बोलो हमारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर हमें इतना ईमान और यकीन है। तो कहा प्यारे सलाम ने फरमाया मस्जिद अक्सा बैतुल मक़दिस का फतह होना ये भी क़यामत की निशानियों में एक निशानी है पूरी हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। और चौथी बात मैं आपको बता करके इंशाअल्लाह दो बातें और ले जाऊँगा और इंशाअल्लाह जुमा का वक्त खुतबे जुमा वक्त पर मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। वो ये है आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया औफ इब्ने मालिक छह चीजों में एक और याद रखो क़यामत से पहले एक बीमारी आएगी जिसे ताऊन कहा जाएगा या प्लेग की बीमारी कहा जाएगा। ताऊन अमवास का नाम दिया गया ये बीमारी भी आकर के चली गई है। जानते हैं उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु का दौरे खिलाफत था उस जमाने में बीमारी आई प्लेग की बीमारी आई जिसे ताऊन की बीमारी कहा जाता है। जिस्म में कहीं फोड़ा हो जाता है उसी फोड़े की वजह से पूरा का पूरा बदन यह खराब होने लगता है और इंसान मौत के मुंह में चले जाता है। एक दौर ऐसा इस इलाके में भी और हिंदुस्तान के कई इलाकों में आया जब ये प्लेग की बीमारी आई थी अच्छे खासे लोग उसी में इंतकाल कर गए थे। उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु का दौरे खिलाफत वाला जमाना आया उस दौर में ये प्लेग वाली बीमारी आई वो भी सन 18 हिजरी के आसपास की बात है। जानते हैं 25,000 सहाबे करम कितने 25,000 सहाबे कराम उस बीमारी में इंतकाल कर गए थे। उन इंतकाल होने वालों में इस उम्मत के अमीन अबू अबैदा इब्ने जर्राह भी थे और माज इब्ने जबल रज़ी अल्लाहु ताला भी थे जो इसी बीमारी में इंतकाल कर गए। और ऐसे बीमारी और न जाने कब तक क़यामत तक आएगी। याद रखो हमारे मुल्क या पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की बीमारी आई आज कोई नाम लेना पसंद नहीं करता। दुआ करें अल्लाह ये बीमारी दोबारा ना आए दोबारा ये बीमारी ना आए। इसका नाम लेते हुए भी डर लगता है कोरोना वायरस की बीमारी आई और एक वक्त में जानते हैं पूरी दुनिया का माहौल और पूरी दुनिया का पूरा माहौल बदल गया पूरी दुनिया ठप पड़ गई। एक दिन में न जाने कितने लाशें उठा उठा करके फेंका जा रहा था जलाने वाले जला रहे हैं दफन करने वाले दफन कर रहे हैं फेंकने वाले फेंक रहे हैं। ऐसी बीमारी भी हमारे मुल्क या बल्कि पूरी दुनिया में हमारे आपकी आंखों के सामने आकर के चली गई है। दुआ करें अल्लाह ताला इस बीमारी में जो वफात पाए हैं इंतकाल पाए हैं कई उलमाए किराम इंतकाल कर गए हैं अल्लाह उन्हें करवट करवट अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए। और प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया जल्दी जल्दी दो तीन बातें और कर लेंगे इंशाअल्लाह। मैंने कहा यह मौजू का जानना और सुनना बहुत जरूरी है ईमान में ताजगी आएगी इंशाअल्लाह। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह की नबूवत और सालत पर और पुख्तगी आएगी इंशाअल्लाह कि दीन हमारा सच्चा है इस्लाम हमारा सच्चा है इस्लाम के लाने वाले पैगंबर
पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह की बातें सच्ची हैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला। आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, थुम्मा तकूनुल अमवालु फीकुम, चौथी चीज आपने फरमाई तुम्हारे दरमियान में माल बहुत हो जाएगा, माल की कसरत हो जाएगी। देख लो आज खेती बाड़ी करने वाले, ज़राअत करने वाले जो बिल्कुल पूरी तरीके से मोहताज थे कहां से कहां पहुंच गए, जमीनों की कीमतें कहां से कहां पहुंच गई है, जिन्हें खाने को जिन्हें दाना मैसर नहीं था, पहनने को कपड़ा मैसर नहीं था, रहने के लिए छत मैसर नहीं था, आज माल की इतनी कसरत हो गई है। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया 100 दीनार भी अगर इंसान को मिल जाएंगे इंसान मामूली समझेगा, इंसान हकीर समझेगा। देख लीजिए आज माल की कसरत, लोग कहां से कहां पहुंच गए हैं। झोपड़पट्टी में रहने वाले सुभान अल्लाह, झोपड़पट्टी में रहने वाले सुभान अल्लाह, आज बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में वो रह रहे हैं और ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे हैं। माल, ये माल की कसरत हो जाएगी कयामत से करीब, कयामत से पहले ये निशानी भी अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी। और चौथी बात बताऊं मैं आपको, प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया का औफ का वफितनतुन तकूनु बैनकुम ला यब खाबई तो मुस्लिम इल्ला दखलत हु, कहा कयामत से पहले एक निशानी ये भी याद रखो, एक ऐसा फितना आएगा जिस फितने की लपेट में कोई मुसलमानों का घर बाकी नहीं बचेगा। वो फितना ऐसा आएगा कि उस फितने की जद में सारे मुसलमान आ जाएंगे। उलमाए किराम ने सदीद की शरह में लिखा है वो तस्वीर का फितना भी कह लें और इंटरनेट का फितना भी कह लें। तस्वीर देखिए, ना चाहते हुए भी मेरी जेब में तस्वीर मौजूद है, आपकी जेब में मौजूद है, ना चाहते हुए भी मजबूरी है भाई, पैसा है उसमें तस्वीर है, पासपोर्ट है उसमें तस्वीर है, आईडी कार्ड है उसमें तस्वीर है, आधार कार्ड है उसमें तस्वीर है। और बहुत सारे जालिमों ने अपने पीरों और मुर्शिदों की तस्वीरें लगा रखी है अपने घरों में, सरासर हराम है ना। तस्वीर का फितना कह लें और इंटरनेट, आहा, गरीब से गरीब आदमी भी उस फितने से बचा नहीं है। हर आदमी के हाथ में एंड्रॉइड है और उस फितना हर आदमी हर एक को अपनी लपेट में ले लिया। मैं तफसील में नहीं जा रहा हूं, सिर्फ इशारा कर रहा हूं मैं। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया कि एक ऐसा फितना है जिसकी लपेट में हर मुस्लिम घर आएगा सुभान अल्लाह। तस्वीर ना चाहते हुए भी हमारे बच्चे जो किताबें पढ़ते हैं ना उनमें तस्वीरें होती हैं, है या नहीं भाई, है या नहीं भाई। बच्चे जो किताबें पढ़ते हैं ना उनमें ना जाने किन किन लोगों की तस्वीरें होती है। कौन सा ऐसा घर है जो तस्वीर के फितने से और इंटरनेट के फितने से महफूज है। दुआ करें अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। और आखिरी दो बातें कह करके बात मैं ख़त्म कर रहा हूँ, दो एक दो ऐलान भी है इंशाअल्लाह, बात वो भी ऐलान करेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन दो बातें कहेंगे। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हदीसे जिब्राइल में जब ये पूछा गया कि जिब्राइल अमीन ने पूछा या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी, आपने कहा मल मसूल अनहा बिआलम मिन असाइल, क़यामत का इल्म तो मुझे नहीं है कब आएगी, हाँ निशानियाँ हैं, उन निशानियों में एक निशानी आप सलाम ने फरमाया इदा वलदतिल अमतु रब्बतहा, जब लौंडी अपने आका को जन्मगी। उलमा ने इसमें इसकी शराह में बहुत सारी बातें लिखी, मैं एक बात कहूंगा, उलमा ने लिखा है इसका माना यह है कयामत के करीब ऐसा होगा कि औलाद अपने माँ बाप की नाफरमान हो जाएगी, नाफरमान हो जाएगी, माँ बाप अपने बच्चों से बात करते हुए डर महसूस करेंगे, खौफ महसूस करेंगे, डरेंगे, बच्चों से बात करते हुए डर महसूस करेंगे, तीसरे आदमी से कहेंगे मेरे बच्चे को समझा दो ना, मेरे बच्चे को समझा दो, मां बाप की नाफरमान हो जाएगी ये बाकी औलाद, कयामत के करीब ऐसा होने वाला सुभान अल्लाह, है या नहीं है। सच है प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें, माँ बाप इलाज के लिए, दवा के लिए, हॉस्पिटल के लिए, सफर के खर्चा के लिए बच्चों से पैसा मांगते हुए डर महसूस करेंगे, डरेंगे माँ बाप अपने औलाद से, और औलाद अपने माँ बाप की इज्जत और अदब और एहतराम नहीं करेगी। देख लीजिए आप, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह सबको अपने माँ बाप का अदब और एहतराम करने की अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपने वालदेन की कद्र करने की अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए। प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने यह भी फरमाया, एक बात कहेंगे, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसी हदीस जिब्राइल में बात मौजूद है, आपने फरमाया क़यामत से पहले यह भी होगा अंतर अलहुफात अलहुरात रियाश्शाय यतताव्वलून फिल बुनियान, का क़यामत से
पहले ऐसा होने वाला है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया नंगे पैर नंगे बदन झोपड़पट्टी में रहने वाले, झोपड़पट्टी में रहने वाले भूखे फकीर मोहताज गरीब खल्लाश सुभान अल्लाह ये बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाएंगे, इमारतों पर फख्र करेंगे, बिल्डिंगों पर ये फख्र करेंगे। और जानते हैं ये सबसे पहले अरब के लिए है, किसके लिए ये सबसे पहले अरब के लिए, अरब के वो सहराई बद्दू जिन्हें बकरियां जो बकरियां हदीस में रियाशाही कहा गया बकरियां चराने वाले होंगे सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व ताला इतना माल लेगा इतना माल लेगा ये बिल्डिंगें बनाने में, ये फख्र महसूस करेंगे सुभान अल्लाह। और इनके यहां जानते हैं और अरब के लोगों की हालत देख लो, ये हाजियों को लूटा करते थे, उमरा पे जाने वाले लोगों को लूटा करते थे। अल्लाह ने इतने पैसे क्या पेट्रोल का जाना क्या निकला, अल्लाह की तरफ से पेट्रोल के तेल के चश्मे क्या निकले, इतनी बड़ी बड़ी इमारतें और इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं सुभान अल्लाह। कहीं बुर्ज खलीफा है, कहीं ईफल टावर है, कहीं एम्पायर स्टेट बिल्डिंग है, कहीं सीएन टावर है और कहीं मीनार पाकिस्तान है या नहीं है। यह दुनिया इमारतों पर फख्र करेंगे, सच है कि नहीं है? प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह की बातों पर यकीन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? प्यारे नबी मोहम्मद और रसूलुल्लाह ने फरमाया कयामत से करीब ऐसा होने वाला है सुभान अल्लाह कि लोग हाँ ये इमारतें अगर तिजारती मरकज है तो बात अपनी जगह है फख्र के लिए मबाहात के लिए। आज मुकाबला हो रहा है हमारे मुल्क में, इतना बड़ा टावर है इतनी बड़ी बिल्डिंग है तुम्हारे मुल्क में नहीं है, आज मुकाबला इस पर हो रहा है। सच कहा मेरे आपके हबीब मुस्तफा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये नंगे पैर नंगे बदन ये बकरियां चराने वाले, इतने दौलत अल्लाह ने इतनी देगा कि ये बिल्डिंगें बनाने पर ये फख्र महसूस करेंगे, है या नहीं? अगर रहने के लिए है तो कोई बात नहीं, फख्र मुबाहात के लिए है तो फिर ये हमारे लिए किसी जहन्नम से कम नहीं है। अल्लाह से मिल करके दुआ फरमाए, तीन चार बातें मैंने रोक दी हैं, वक्त मैं ज्यादा नहीं लूंगा। अल्लाह से मिल करके दुआ फरमाए मुझे और आपको क़यामत से पहले पहले ये जितने छोटी छोटी निशानियां जाहिर हो चुकी हैं हम अपनी आंखों से देख रहे हैं, अल्लाह हमें आखिरत की फिक्र करने की अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए, आखिरत की तैयारी करने की अल्लाह हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सबके जान और माल और इज्जत और आबरू की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। एक ऐलान करूंगा इंशाअल्लाह, वो ये है कल रात में दो मिनट में आपका ले रहा हूं इस उज्र के साथ कि ये ऐलान करना बहुत जरूरी है, वो ये है कि एक बहुत ही मोतबर आलिम दीन शेख अब्दुल रहमान साहब साजिदी सल्फी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला जो जमात के बड़े नामवर खतीब थे अल्हम्दुलिल्लाह और एक अच्छे अंदाज में खुतबा देते थे, कल वो पुणे की अलमनार जो जामा मस्जिद है कुद्दलवाड़ी की वहाँ से तकरीर करके जा रहे थे और खपौली के पास में कार हादसे का शिकार हो गई और इंतकाल कर गए हैं। नौजवान आलिम दीन 32 साल की उम्र है आधार कार्ड में। हम पूरी जमात हमारी जमीयत अहले देश शाहपुर पूरी जमात अल्हम्दुलिल्लाह हम उनके पूरे फैमिली के साथ हम गम में बराबर के शरीक हैं। हमें एक बहुत दुख हो रहा है, हमें अफसोस हो रहा है, एक इल्मी खसारा हम महसूस कर रहे हैं। और जानते हैं शेख इनायतुल्लाह मदनी हफ़िज़हुल्लाह और शेख अब्दुर्रहमान साजिदी सल्फी ये दोनों एक साथ पुणे से खिताब हुआ जाने लगे, मशीयत अल्लाह की कहें इनायतुल्लाह मदनी साहब वो ट्रेन से चले गए और ये इन्होंने कहा मैं कार से जाऊंगा। शेयरिंग कार थी, पांच छह लोग उसमें सवार थे, चार लोग वहीं पर इंतकाल कर गए। इनमें मौलाना अब्दुल रहमान साजिदी सल्फी जो हफ़िज़हुल्लाह थे एक नामवर खतीब थे, आगे चल करके अल्लाह की मर्जी क्या जमात का नाम रोशन करते थे, ये चिराग हमेशा के लिए गुल हो गया। ये भी क़यामत की निशानी है, अचानक मौत आएगी जिसका तस्करा हम आइंदा जुमा करेंगे इंशाअल्लाह। हमारी पूरी जमीयत और जमात के सारे अहबाब और साथी ऑन रिकॉर्ड ये चल रहा है, पूरी दुनिया देख रही है, कयामत तक के लिए ये मौजूद रहेगा, हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह से दुआ फरमाते हैं मौलाना कि अल्लाह बाल बाल मगफरत फरमाए, करवट करवट अल्लाह